ये मुर्गी सोने के बहुत सारे अंडों को देती है और यहाँ कबूतर भी बहुत सारे अंडों को देता है। फिर कुछ दिनों बाद मुर्गी के अंडों से चूजे बाहर आते हैं और यहाँ कबूतर के अंडों से भी चूजे बाहर आ जाते हैं। फिर मुर्गी और कबूतर दोनों अपने चूजों के लिए खाना लेने जाते हैं। तभी ये हरामी विशाल सांप सभी चूजों को खा लेता है। फिर जब मुर्गी खाना लेकर वापस आती तो बाकी के बचे चूजे मुर्गी को सारी बात बता देते हैं। मुर्गी रोने लगती है, लेकिन यहाँ कबूतर सांप पर हमला कर देता है और सांप को मार देता है। फिर कबूतर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं